हाँ जी फरमाओ। मैं मोहम्मद जान लातिफ जी। जैन जी जे तुसी मेरा सहन लियो अई ते मैं मकाला भी पेश कीता है वो हार्ट चो मेरा मकाला है समाजी ते सकाफती जायजा जी जी। मोहब्बत खान बंगज साहब जेड़ा सवाल तोड़ नहीं कीता है अफसोस जो सा तुसा पूरा सुना नहीं जी जी। उसना मतलब ये है जे आया जैन जी साडे एक दोस्त पेलो इशारा देता है जे बाज लोग होते हैं जो पैसों की खातिर ट्रांसलेशन कर लेते हैं एक जबान को दूसरी में उर्दू को इसमें तो हैरानगी की गल ए वे जे हिनको हिनको दे विच लिखी हुई है वो तुसी जी चेक कर सकते हो। बंगज साहब का अगर पूरा तुसा सवाल सुन दे तो वो तुसनु ए ही दसदा है ना ते तुहानू तुहानू सवाल उन्होंने पहले सुना दिता उसी मैंने ते जेड़ा सुनया उतने ही जवाब में नहीं जी ओपे मैं तुसनु दसना है ना तुसा ओ ते ए सवाल है तुहानू पहले इंकशाफ उसे सवाल दा उन्होंने करने से पहले हो गया ओ नहीं जी मैं तुहाडे वास्ते अपनी गल पे करदा ना जिस तरह के जिस तरह होया ना शुरू च इतराज होया फिर ये होया फिर कायदे की गल आई है तो वो ऐजे लोग भी हैं जी जड़े जे इनको बोलने नु भी अपनी बेइज्जती समझ दें टीवी या रेडियो दे मुशारे जान दें ता कहंदे जे सानू उर्दू के हवाले नाल बुलाया जावे ते ए चीजा करदे रहन जी करदे रहन सिर्फ जी मैं बंगल साहब दी उस दे वास्ते पार्टनर जम जम करदे हैं जम जम के करण जी जो मर्जी है आथ आजाद ने बिल्कुल जी ठीक है जी मेहरबानी जी असी अपना काम कर सी अपना काम करण दैट्स इट जी जी इनको माइक नु नेड़े जरा कर लो इनको आलमी कॉन्फ्रेंस जड़ी हो रही है ये सिर्फ गंदारा बोर्डो से हो रही है और तंजीमा पिछोर दिया कोई नहीं गया जो इनको से काम कर रही है और हाल दे जे कुरान पाक दा इनको तर्जुमा बरसर आम आया सुबह से शाम तो हो गई है जिसने कुरान पाक दा तर्जुमा कीता है वो रमेंदा इत्थे बैठा है लेकिन उसका कोई जिक्र नहीं किया गया। देखो जी बड़ी मेहरबानी निगाह साहब जड़े जड़े गंदारा देला और कोई तंजीमा पिशोरी जी असी असी उना दी कॉन्फ्रेंस नु वेलकम करसी अगर ओ करन असी भी उस उना दी कॉन्फ्रेंस नु शरीक होसी ओ कोई सूबाई कॉन्फ्रेंस तक करके देख लो उन मुल्की ते बैलकवामी ते छोड़ दियो ना जड़े कोई करे ना इनको दे ते कुसाने को ठेका त नहीं लितो आया ना जड़े कॉन्फ्रेंस करे असी उधर का जासी सानू बुलाया ने ता ਇਸ ਕਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੀ ਕਿ ਉਹ ਹੋਰ ਵੀ ਕਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕਰਨ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਪਕੜੋ ਹੈ ਜਾਂ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਜੀ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਅਹਿਮਦ ਹਸਨੀ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੀ ਤਵੱਜੇ ਚ ਅਸੀਂ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਅਹਿਮਦ ਹਸਨੀ ਹੈ ਇਦਾਰਾ ਫਰੋਹ ਇਨਕੋ ਪਿਛਲੇ 20 ਸਾਲਾਂ ਸੇ ਕੰਮ ਪੇ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਨਕੋ ਜ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਨਕੋ ਜ਼ਬਾਨ ਸਪੋਰਟ ਸੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਹਨ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਅੱਲੇ ਦੇ ਬੜੇ ਸਾਲ ਨਾਲ ਛਾਪਾ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਇਦਾਰਾ ਫਰੋਹ ਇਨਕੋ ਨਾਲ ਮਨਸੂਬ ਰਹੇ ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਨਕਰੀਬ 2006 ਦੇ ਕਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਨਕੋ ਕਾਨਫਰੰਸ ਇਦਾਰਾ ਫਰੋਹ ਇਨਕੋ ਵੀ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਦਾਰਾ ਫਰੋਹ ਇਨਕੋ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸੇ ਬਾਪ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹਨ ਬਗੈਰ ਦਾਵਤ ਦੇ ਆਏ ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ 2006 ਦੇ ਸੋ ਇਨਕੋ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੋਸੀ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਸਭਾਬ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਕਰ ਸੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਗੈਰ ਦਾਵਤ ਦੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਸਾਨੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੀਅਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਆਪਣੇ ਦਾਵਤਨਾਮਾ ਦੇਖ ਲਓ ਯੂ ਆਰ ਇਨਕਲੂਡਿਡ ਇਨ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੀਅਮਸ ਤੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕਰੋ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੈ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਨਾ ਉਸ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਨੇ ਪੈ ਕਹਿਣਾ ਅਨਵਾਰ ਚਿਸ਼ਤੀ ਮੈਂ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪਿਛਾਵਰ ਹਾਂ ਪਿਛਾਵਰ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਹਾਂ ਇਹ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮੀਨ ਅਕਸਰੀਅਤ ਜੋ ਸਨ ਇਹ ਤਜਵੀਜ਼ ਉਹ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਫਾ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਸੀ ਅਤੇ ਅਕੈਡਮੀ ਦਾ ਗੌਰਮੈਂਟ ਜੀ ਜੀ ਮੇਰੀ ਤਜਵੀਜ਼ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਵਾਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਨੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੀ ਮਦਦ ਬਾਅਦ ਹੀ ਚਾਹੀਏ ਸਾਰੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਵਾਨੇ ਹਵਾਲਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਨੇ ਆਪਣਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਭੇਜਿਆ ਬੈਠ ਜਾਓ ਗੌਰਮੈਂਟ ਮੈਂ ਚੁੱਕੇ ਸਵਾਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਣਾ ਪਿਆ ਜੀ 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 ਤਜਵੀਜ਼ ਮੇਰੀ ਇਹ ਵੇ ਥਾਈਲੈਂਡ ਦੀ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਦੇ 4000 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚਾਂਗ ਜੀ 2001 ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਦਾ ਹੈ ਸਵਾੜੇ ਜੇ 40 ਆਦਮੀ ਪੈਂਦੇ ਜੀ ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਬਈ ਅਸੀਂ ਆਪ ਇਹਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰ ਸੀ ਸਿਰਫ 4000 ਆਦਮੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਕੈਡਮੀ ਬਣਾ ਲਈ ਸਵਾੜੇ ਕੋਲ ਆਜ਼ਮ ਅਫਰੀਦੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜੀ ਇੱਕ ਫਲੈਟ ਦਫ਼ਤਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਮੇਰੀ ਤਜਵੀਜ਼ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਉਸੇ ਦੀ ਨਕਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਥਾਈਲੈਂਡ ਦੇ ਉਹ ਚਾਂਗ ਦੇ 4000 ਆਦਮੀਆਂ ਦੀ ਉਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਉਹ ਦੇ ਦਿਓ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਨੂੰ ਲਰਨਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ
No question about it. उस ते बाद गवर्नमेंट भी आ गई, उन्होंने फंड भी दिता सी जी, ते ओ जड़ी उथे यूनिवर्सिटी है साइडाल माइडाल उस यूनिवर्सिटी दे प्रोफेसर भी आ गए उनकी मदद इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा उन्होंने पहला काम क्या किया? उन्होंने ये किया जी कि अपनी जुबान नू पहले वो सिर्फ बोली है, जुबान नहीं पढ़ने वाले लोग नहीं है, पढ़ी नहीं जाने जी जी, जिस तरह उन सामने मसला थोड़ा उसनू थोड़ा जा तुम ये कर सकते हो कि जो हजरात पुराने इनको लिखने वाले जी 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 उन्होंने बिठा के तुम पहली दूसरी तीसरी जमात के कायदे आप पढ़ाओ, सुडी अकेडमी बढ़ावे ना कि तुम इंतजार करो। बिल्कुल ठीक है। ए तुसी उसी दे विचार है जो इमारत स्वाड़े को अच्छी खासी बड़ी है, उस विचार क्लासा खोल दो, मैं भी एक दो बच्चों को भिजवा सकता, तुसी भी भिजवा सको, जुबान चल निकल सी, चार साल बाद दो साल बाद गवर्नमेंट नु कहो जी ए कोर्स है ए निसाब है हुन तू इनू। उन्होंने ये किया कि इस टाइम उस जुबान नु सरकारी जुबान के मुकाबले विचार पढ़ाया जाता पाया जी, जड़ा बच्चा पढ़ना चाहता है ए जुबान इसी पढ़े तीसरी जमात तक, तो जड़ा बच्चा पढ़ना चाहता है उसी थाईलैंड स्टैंडर्ड थाईलैंड बिल्कुल जनाब डॉक्टर साहब थोड़ी गल बिल्कुल दुरुस्त है। असी अपना जरा सा दफ्तर सानू मिले ना आजम अफरीदी साहब की तरफ से, चूंकि इस वक्त तो बड़ी डिलेपिटेटेड पोजिशन शिकार है, टूट फूट का शिकार है, सने अपने हाजी गुलाम अली रिक्वेस्ट की है कि उस जरा रिनोवेट करते हुए वो करके साढ़े को जगह खाली पी, वो बड़ी कीमती जगह है और उस कार असी पहले असी अपनी एक लाइब्रेरी उसे शिफ्ट कर सी, उसी लाइब्रेरी के अंदर असी फर्नीचर लगवा के ते जो कुछ तुहाने किया है असी क्लासेस जड़ियां उन्होंने शुरू कर सी हैं और इंशाल्लाह तुहाडी भी खिदमात असी हासिल कर सी हैं, तुहाडे जे जड़े लोग उन जड़े के इनको जुबान दी बेलोस और खिदमत करना चाहते हैं ते सानू बड़ी खुशी हो सी कि अगर तुसी